الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا، أما بعد. سب سے پہلے تو میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا، توفیق دی، سہولت دی کہ اس کے نام پر ہم جمع ہوئے ہیں. انشاءاللہ آئندہ روزانہ اس طریقے سے خیریت یہ ہمارے پرانے لوگوں میں ایسے، انشاءاللہ اس طریقے سے روزانہ جتنا بھی وقت ملے ہم جمع ہوتے رہیں گے. اصل تو مجلس وہ ہوا کرتے جس میں اکابرین ہو، مشائخین ہو، علم سے بھرے ہوئے، تقوی سے بھرے ہوئے، طہارت سے بھرے ہوئے، جن کے لفظوں سے، جن کی نظروں کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ حالات کو بدل دیا کرتے ہیں. اور اگر اس سے بھی آگے چلے تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس نعمت کو لے کر بھیجا تھا، جس کام کے لیے بھیجا تھا، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی بتایا ہے، یعلمون الکتاب والحکمہ ویزکیہم. آپ لوگ یہاں جامعہ میں پڑھ رہے ہیں، یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوا ہے. قرآن کا علم ہوا، حدیث کا علم ہوا، تفسیر کا علم ہوا، یا فقہ بھی ہے، انہی سب کا خلاصہ فقہ ہے، کوئی مستقل الگ چیز نہیں ہے، نام اس کا الگ ہے، لیکن ہے یہ علوم نبوت میں سے. اس علوم نبوت کو حاصل کرنے کے بعد اللہ جل جلالہ کے یہاں اس علم کے حاصل کرنے والے کا درجہ بہت ہی اونچا ہو جاتا ہے. قرآن پاک میں انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء ذکر کیا گیا ہے. اللہ جل جلالہ نے قرآن پاک میں علماء کی فضیلت بتائی، تو یہ وہ علماء ہے کہ جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے اس کو انہوں نے حاصل کیا. لیکن صرف علم کو حاصل کرنا یہ مقصد نہیں ہے، علم تو حاصل اسی لیے کیا جائے کہ اس کے اوپر عمل کیا جائے. حدیث پاک میں بتایا گیا ہے کہ علم کی دو قسمیں ہیں، ایک کو تو کہا جاتا ہے علم نافع اور دوسرے کو کہا جاتا ہے علم غیر نافع یا علم مضر، نقصان دہ. جو آدمی علم حاصل کرے اور اس کے اوپر عمل نہ کرے یہ علم اس کو نافع نہیں ہے بلکہ مضر ہے. غلطی سے گناہ کرے تو اس کی سزا کچھ اور ہے، اور جان بوجھ کر گھٹائی کے ساتھ برا کرے اس کی سزا کچھ اور ہوتی ہے. سمجھ میں گیا؟ تو اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے ضرورت ہے کہ اللہ جل جلالہ نے بہت ہی اونچی چیز، بہت ہی قیمتی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دی،
और वो है कल्ब, दिल। एक दिल तो वो है जो दिल में हमें टड़क टड़क हो रहा है, दूसरा एक रूहानी इल्म है जो हमारे अंदर रूह है, मिन अम्रे रब्बी, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने कहा है, उसका भी दिल है। उसके अंदर अगर खराबी पैदा हो जाए तो सारे अमाल खराब हो जाते हैं, और अगर उसकी इसलाह हो जाए तो फिर सारे अमाल दुरुस्त हो जाते हैं। हदीस पाक में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह फिल बदन मुज़ग़तुन इज़ा सलहत सलहतिल जसद कुल्लू व इज़ा फसदत फसदतिल जसद कुल्लू अला वहिया अल-क़ल्ब, दिल। और दिल इतनी मुबारक और इतनी तय्यब और पाकीज़ा चीज़ है अल्लाह तबारक व तआला ने दी है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म अल्लाह तबारक व तआला ने बनाया तो रिवायत में आता है कि शैतान को बड़ा ताज्जुब हुआ, इसलिए कि अजीब खलकत अल्लाह तआला ने बनाई थी, ऐसी बेहतरीन, ऐसी उम्दा और ऐसी अच्छी शक्ल अल्लाह तबारक व तआला ने नहीं बनाई। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को भी पैदा किया, नूर से पैदा किया, जिन्नत को आग से पैदा किया, उनके भी आँख है, नाक है, मुंह है, लेकिन जैसा तुम्हारा आँख नाक मुंह है वैसा नहीं। लकद खलक ने इंसान फी अहसन तक़वीम, बेहतरीन तक़वीम पर हज़रत अक़दस थानवी रहमतुल्लाह ताला ने फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इस मेयार पर इंसान को बनाया है कि नाक इसी जगह अच्छी लगती है, आँख इसी जगह अच्छी लगती है, होंठ इसी जगह अच्छे लगते हैं, इसी मेयार से अल्लाह तबारक व तआला ने हमारी ये बॉडी बनाई। वरना जरा सा तसव्वुर कर लो कि नाक यहाँ से निकल कर सर पर रख दिया जाता, इधर रख दिया जाता, एक आँख को यहाँ रख दी जाती, एक आँख को इधर रख दिया जाती, तो कैसा बंदा दिखाई देता। आजकल दुनिया में ऐसे भी आदमी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी अच्छी शक्ल बनाई है लेकिन इनको अच्छी शक्ल पसंद नहीं, उनको बंदी शक्ल पसंद है, तो पता नहीं क्या क्या उसमें कभी बेशी करते। बहरहाल अल्लाह ताला ने हमारी शक्ल सबसे अच्छी बनाई, कान मुनासिब जगह पर रखे, आँख मुनासिब जगह पर रखी, नाक मुनासिब जगह पर रखा, चेहरा मुनासिब जगह पर रखा। ऐसा फरिश्तों का नहीं, ऐसा जिन्नतों का भी नहीं, समझ में आया नहीं। और इसके साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला ने हार्ट दिल दिया और वो दिल को पूरे बदन का हाकिम बनाया। जो कुछ तुम काम करना चाहते हो दिल इजाजत देता है तो वो काम तुम करते हो, और दिल इजाजत नहीं देता तो नहीं करते। आसान सी बात है, हर एक नमाज पढ़ने का तुम्हारा जी तो बहुत चाहता है लेकिन जब तक दिल इजाजत नहीं देता आदमी नहीं पढ़ सकता, नहीं पढ़ता। लेकिन यही हाल हर चीज़ों का है। तो मैं ये बता रहा था कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बॉडी जब बनाई तो ये शैतान जो था उस वक्त में जिन्नातों का सरदार भी था, अल्लाह ताला ने उसको इतनी सहूलत दी थी, इतनी फजीलत दी थी, इतना करम किया था कि जिन्नात होने के बावजूद फरिश्तों के साथ रहने की सलाहियत दी थी। अंदाज़ा करो कितनी बड़ी नेमत दी है, फरिश्तों में रहता था, हत्ता कि वो शुमार भी फरिश्तों का होने लगा। और जब अल्लाह जल्ले जलालहू व मन वालों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया अहसन तक़वीम कुरान पाक में, तो वो बहुत बड़ा आलिम था, शैतान बहुत बड़ा आलिम है, वो समझ गया
कि मैं ये सारी मेहनतें जो कर रहा था अल्लाह जल्ला जलालहू व मन वालों ने इस काम के करने के लिए एक अलग सी मखलूक बना दी। वैस قال ربك للملائكة إني جائل في الأرض خليفة, इसको अल्लाह तबरक व तआला की खिलाफत और नियामत चाहिए थी। अब उसे लगा कि अब तो हजरत आदम बन गए, मेरा नंबर लगने वाला नहीं। उसको उसी वक्त से हसद शुरू हो गया। सबसे पहला गुनाह ये हसद का है, और हसद इतनी बुरी चीज है कि कुरान पाक में रजीला है, ये बहुत बड़ा रजीला है, बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बुरी आदत है। और अगर बुरा ना माने तो मैं ये कह सकता हूं कि हसद का ज्यादातर हिस्सा हम उलमाए किराम को मिला हुआ है, जिससे हमें बहुत बचने की जरूरत है। एक कुत्ता है, उसके इलाके में कोई दूसरा कुत्ता आ जाता है तो वो उसको रहने नहीं देता, भौंक भौंक कर उसको निकाल बाहर करता है। आज हमारी हालत भी यही है कि आज हमारे इलाके में कोई आलिम आ जाए, हमसे बड़ा आलिम आ जाए, हम उसको बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखते, उसकी बुराइयां निकाल कर उसको निकालने की जरूरत है। मैं बता रहा हूँ हसद की बात, ये रजीला है। कुरान पाक में मिन शर हासिदिन इज़ा हसद, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है। बहरहाल शैतान को हसद हो गया तो वह हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बदन में हुई है। क्या चीज़, ये नई चीज़ बनी थी, फरिश्ते भी ऐसे नहीं, जिन्नत भी ऐसे नहीं, और एक नई मखलूक अल्लाह ताला ने बनाई है। तो उसमें वो सारी जगह पर बदन में घुसता था, घूमता था, लेकिन हार्ट के पर दिल के पास अल्लाह तबारक व तआला ने उसको पाबंदी लगा दी थी, वो जा नहीं सकता था। तो उसने कहा कि खोखला है, इसकी कोई हैसियत नहीं। खोखले खोखले खोखला जानते हो क्या? नहीं। खोखली चीज जो भी होती है उसकी कोई हैसियत नहीं होती, हवा भी इसको उधर से उधर उड़ा कर ले जाती है, ठोकर मारो तो भी उधर चला जाता है, और अगर मजबूत हो तो न हवा से हटेगा न किससे हटेगा, कुछ नहीं। लेकिन ये इतना सा दिल है, उसमें क्या है वो मुझे मालूम नहीं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने दिल जो है अपने लिए बनाया है। अपने लिए बनाने का क्या मतलब है कि इस इंसान को जो मैंने दिल दिया है इसमें सिर्फ मेरी मोहब्बत हो, मेरा एहसान हो, ये दिल मेरी तरफ मुतवज्जे रहे, ये दिल मुझसे मुनाजात करता रहे, ये दिल मुझे याद करता रहे। इस वजह से शैतान दिल पर असर नहीं करता। हाँ, इंजेक्शन लगा सकता है, वसवसे डाल सकता है, समझ में आया नहीं, और उसके वसवसों से बचने की भी जरूरत है। तो ये जो हम अल्लाह तबारक व तआला ने हमें दिल दिया है वो दिल बहुत ही पाक, साफ, मुनज्जा और पाकीज़ा है। जब हम पैदा हुए थे उस वक्त भी दिल था हमारा, लेकिन उस वक्त उस दिल में हसद का कोई हिस्सा नहीं था, किब्र और तकब्बुर का कोई हिस्सा नहीं था। है या नहीं, मानते हो क्या? नहीं। पैदा हुए तो उस वक्त ना हमारे दिल में हसद था, ना भूख था, ना जीना था, ना कपट था, ना हवस थी, ना कोई गलत बातें थी। लेकिन पैदा होने के बाद हम अपने माशरे में रहे
और मुआशरा की जितनी बुराइयां है वो सारी बुराइयां हमने खींचना शुरू कर दी और दिल को इन बुराइयों से भर दिया। अब ये हमारा दिल जो है वो इतना साफ नहीं है, बाद आदमियों का दिल साफ भी होता है बाद का नहीं भी होता, लेकिन मैं तो अपनी बात कर रहा हूँ और हदीस से साबित करके भी बताता हूँ कि आदमी जब गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक नुक्ता लग जाता है, तौबा करता है तो अल्लाह ताला माफ़ फरमा देते हैं, नहीं तो दूसरा नुक्ता, तीसरा नुक्ता, चौथा नुक्ता, पांचवा नुक्ता लगते लगते दिल पूरा का पूरा स्याह हो जाता है। आज अपनी जिंदगी में अपने काम को हम देखते हैं तो इतने और ऐसे ऐसे गुनाह किए हैं, तौबा नहीं की, जिसकी वजह से हमारा दिल स्याह हो चुका है। हजरत अस्वद के मुतालिक आप हजरत ने सुना होगा कि जन्नत का पत्थर है और बिल्कुल सफ़ेद था, लेकिन इंसानों के हाथ, गुनहगारों के हाथ लगने की वजह से उस गुने का असर उसके ऊपर हो गया और वो पूरा का पूरा स्याह हो गया। तो इसी तरह हमारा दिल स्याह हो चुका है, इस वजह से कुरान पाक के पढ़ने की जो लिज्जत है, कुरान पढ़ते हुए हमें वो लिज्जत हासिल नहीं हुई। अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र, पाकीज़ा जिक्र करने की वजह से जो नूरानियत और बरकत है वो हमको हासिल नहीं होती। नमाज पढ़ने में दिल नहीं लगता, कुरान पढ़ने में दिल नहीं लगता, ये सब ये हमारे दिल की स्याही का असर है। और इस दिल की स्याही को जो हमारे अंदर भर चुकी है उसको दूर करने के लिए अल्लाह जल्ल जलालहु व अमन वालों ने अम्बियाओं को भेजा, उन्होंने वो तरीके बताए। खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक कुरान पाक में युअल्लिमुनल हिकमा व युज़क्कीहिम, हिकमत की बातें देते थे, पढ़ाते थे, सबक पढ़ाते थे, दर्श देते थे, हदीस पढ़ाते थे, कुरान पाक की तिलावत करते थे, वही उजक की हिम और लोगों का तज़किया करते थे। और ये तज़किया हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही आला मेयार पर और बहुत ही ऊंचे मेयार पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। जो लोग बच्ची को पैदा होने के बाद शर्म की वजह से बच्ची को जिंदा दरगोर कर दिया करते थे, उनमें बच्चियों का इतना एहतराम पैदा हो गया कि माँ की फजीलत, बेटी की फजीलत और बहन की फजीलत वगैरह जो है वो सारी हदीसों में आप हज़रात ने सुनी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पावर हाउस फैज पहुंचाने की हालत इतनी कामिल थी कि कैसा ही आदमी, कैसा ही ख्याल लेकर पहुंचे और उसके दिल में अगर ईमान का जज्बा पैदा हो गया और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर हाथ रखकर उसने पढ़ लिया कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो इस पढ़ने की वजह से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैज हासिल करने की वजह से ऐसा फैज पहुंचा था कि वो तमाम गुनाहों से पाक साफ और उसका दिल तमाम शक और सुबह से पाक साफ हो जाया करता था। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब ला इलाहा उन्होंने पढ़ा, उनके मालिकों ने बहुत मारा पीटा कि अल्लाह को एक मत कहो और उनको सज़ा दी, आपको मालूम है। लेकिन वो कहते रहे अहद
अहद अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है बर्दाश्त करते रहे, लेकिन अल्लाह की वहदानियत को उन्होंने नहीं छोड़ा। अल्लाह जल्ल जलालहु ने उस हबशी को कि जिसकी शक्ल सूरत भी काली करोटी होती है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उनको कितने ऊंचे दर्जे पर पहुंचा दिया। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पावर हाउस, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कल्ब की कैफियत ऐसी थी कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मिनट के लिए भी आ गया उसने ईमान ले आया, तो ईमान लाने की वजह से वो सहाबियत के दर्जे पर पहुंच गया। ये सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन को जो इतने दर्जे मिले, सहाबा का दर्जा क्या है तुम्हें मालूम है कि बड़े से बड़ा हौस, बड़े से बड़ा कुतुब, पिराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, हजरत मौलाना तो क्या है अजमेर वाले मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह, बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह, या इनके अलावा दूसरे जितने भी बड़े बड़े शेख हो, वो कितने ही ऊंचे पहुंच जाए लेकिन सहाबा के दर्जे को नहीं पहुंच। ये दर्जा इनको मिला सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत की वजह से। तो इससे मालूम हुआ कि सोहबत कितनी ऊंची चीज है। एक शायर कहता है, सोहबत सोने तुरा सोने कुल, सोहबत तौले तुरा ताले कुल। बचपन में अगर किसी बच्चे को गाली गलौज से बचपन में मार धाड़ वगैरह से बचाया जाए, हिफाजत की जाए, तो वो गाली देने वाला नहीं बनता। लेकिन ऐसा ही बच्चा जिसकी तुमने अच्छी तरबियत की हो, वो गाली नहीं बकता, मार धाड़ नहीं करता, लेकिन किसी ऐसे लोगों में आ जाए कि वो बच्चे गाली गुलज करते हैं, तो वो आकर अब्बा के पास आकर यही कहता, क्या ये बच्चे तो गालियाँ देते हैं। लंदन वगैरह से छोटे बच्चे आते हैं, हमारे बच्चों के साथ रहते हैं, तो वो यही कहते हैं कि ये तो गाली गुलज करते हैं। फिर समझ में आया नहीं, तो सोहबत का इतना बड़ा असर होता है, सोहबत सवाले का भी और सोहबत तवाले का भी, बुरी सोहबत का भी असर। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान में एक जज्ब का मादा रखा है कि जिसकी वजह से हर अच्छी चीज़ को भी कबूल करता है और बुरी चीज़ को भी कबूल करता है। समझ गए ना? आज हम लोगों ने हमारे इस कल्ब के हास्से को, इस्तेदाद को दुनिया के लिए मुतवज्जे कर दिया है। जिसका घर अच्छा है तो मेरा घर भी अच्छा होना चाहिए, इसका मकान अच्छा है तो मेरा मकान भी अच्छा होना चाहिए, इसकी घड़ी अच्छी है तो मेरी घड़ी अच्छी होनी चाहिए, उसके कपड़े अच्छे होते हैं तो हमारा भी होना चाहिए। ये नहीं कि ये इतना ईमानदार है तो हमारा भी ईमान इससे बढ़कर होना चाहिए। इस वजह से कि जो हमारा नफ्स है, उस नफ्स को अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा किया है, इन्ना नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू। बहरहाल मेरे कहने का मकसद ये, अच्छे भी ये बताना चाह रहा हूँ मैं कि इस मजलिस से फायदा क्या होता है। बहुत सारे लोग कहते हैं कुछ फायदा नहीं, खाम का बैठ बैठ कर क्या फायदा, इससे तो अच्छा कि जरा सूरत चक्कर लगा के आ जाए, बाजार में चक्कर लगा के आए, जदीद जदीद नई नई चीजें कुदरत की करामतें देखने को मिलेगी। समझ में आया नहीं? लेकिन गौर करें तो पता चलता है, ये दूसरी बात है कि हमारी मजलिस, मेरी मजलिस, इसकी कोई हैसियत नहीं, इसलिए कि कुएं में ही पानी ना हो तो दूसरा क्या फायदा उठाएगा उसको। लेकिन हम ये समझते हैं कि भाई पानी हो या ना हो,
बुजुर्गों की शक्ल पर अगर हम शक्ल बनाए, बुजुर्ग के शक्ल पर हम अपना अमल करें, हो सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला उस अमल में कोई खैर कोई बरकत पैदा कर दे। और जब अल्लाह तबारक व तआला ने खैर पैदा कर दी फिर फायदा ही फायदा है। इसलिए ये दफे दखले मुकद्दर, इसलिए मौलाना साहिबान ने इशारे के सारे हमारे भी कान पकड़ते हैं। इसलिए मैं कहूँ कि अपनी मजलिस की फजीलत बता रहा है सहाबा के साथ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। तो वाकई में मजलिस तो हजरत अकदस थानवी रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में हजरत थानवी की थी, फिर इनके बाद उनके खुलफा के ज़माने में उनके खुलफा की हुई। लेकिन न तो हम हजरत थानवी है न हम हजरत थानवी के खुलफा है, हमारी कदर हमारा मकाम इतना ऊंचा नहीं है। लेकिन माला युद्री को कुल्लो, अरबी का एक मसल है, माला युद्री को कुल्लो ला युद्र को कुल्लो, अगर पूरा का पूरा हासिल न हो तो उसको पूरा के पूरे को छोड़ना भी नहीं चाहिए, जितना मिल जाए उसको लेना चाहिए। इस वजह से हमने ये सोचा कि अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक का इल्म आप हासिल कर रहे हैं, उलमाए किराम के फयूज से फ़ायदा उठा रहे हैं, हदीस पाक का फैज़ हासिल कर रहे हैं, हदीस की नूरानियत से फैज़ हासिल कर रहे हैं। अब एक तीसरी चीज़ बाकी रह गई है तज़किया की, इसमें हम लोगों ने बहुत ही सुस्ती कर रखी। बाज़ हज़रात तो तज़किया को ज़रूरी नहीं समझते, अरे बैत होना ज़रूरी है, क्या ज़रूरी है। बहुत सारे बड़े बड़े लोग भी इस में फंस जाते हैं और तज़किया की तरफ तवज्जो नहीं करते, हालांकि तज़किया भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अपने दिल को अमराज है दिल के, तो उस अमराज से पाक करना, साफ करना, तंदुरुस्त करना, ये इस दिल को जो अभी हमारे सीने में है, इसमें अगर क्या है किसी का दिल बड़ा हो जाए, किसी की हरकत ज़्यादा हो जाए, किसी की हरकत कम हो जाए, दिल के अमराज है ये हो जाए, तो हम उसकी तरफ तवज्जो करते हैं कि नहीं, फौरन तवज्जो करते हैं। बड़े से बड़े हार्ट स्पेशलिस्ट को बतलाते हैं, इसलिए कि जानते हैं कि अगर इसकी इस्लाह नहीं कराई गई तो बहुत जल्दी मिट्टी के नीचे जाने का वक्त आ जाएगा। इस वजह से बड़े डॉक्टर के पास जाकर इलाज कराते हैं। अगर हार्ट की बीमारी की वजह से मौत से इतना डर है, तो हार्ट की बीमारी है हसद, बूब्स, कीना, कपट और भी बहुत सारे अखलाक रजीला जिसको कहते हैं। हमारे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक हसना को लेकर आए थे, अखलाक रजीला को लेकर नहीं आए थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को अखलाक हसना की तरफ रहनुमाई फरमाई, अखलाक रजीला को इख्तियार करने के लिए नहीं कहा। समझ में आया नहीं। और आज हम लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम लेवा, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाने वाले, अखलाक हसना या हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक जो है कुरान पाक में जिसके मुतालिक फरमाया गया है कि आप अखलाक हसना के आला मेयार पर है, यानी अल्लाह ताला तारीफ कर रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक हसना की। और ये अखलाक हसना उसको हम हासिल नहीं करते और अखलाक रजीला को हासिल करना शुरू कर दो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी में कभी झूठ नहीं बोला, एक मरतबा भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ नहीं बोला। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम लेने वाले,
एक मर्तबा भी सच नहीं बोलती। हालांकि बुखारी की रिवायत में है, हदीस हिरकल में, कि अबू जहल अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला नो, तो हम रजी अल्लाह ताला नो कहेंगे सही मुसलमानों के, लेकिन उस वो मुसलमान नहीं थे, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पक्के दुश्मन थे। और बादशाह ने उनका इंटरव्यू लिया, उस इंटरव्यू के मौके पर उनको मौका था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जो बोलना चाहे वो बोल सके, लेकिन वो खुद कहते हैं कि मैं झूठ नहीं बोल सका, इसलिए कि झूठ बहुत ही मायूब है, अगर मैं झूठ बोलता तो लोग मेरे पर तोहमत लगा देते कि बड़ा रईस होकर बड़ा सरदार होकर, हमारा सरदार भी झूठ बोलता है, और आज तो हमारा सरदार कहते हैं झूठ बोलो इतना बोलो कि झूठ ही झूठ बोलो। समझ में आया कि नहीं? बहरहाल मैं ये कह रहा हूं कि ये रजीला है, गलत बात है, जब झूठ बोलता है तो मुंह से इतनी बदबू निकलती है कि फरिश्ता एक मील तक दूर चला जाता है। हमारे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी में एक मर्तबा भी झूठ नहीं बोला, तो हम तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले क्यों तौबा नहीं करते कि अल्लाह मैं आज तक जो हो गया सो हो गया, लेकिन आज से मैं कभी झूठ नहीं बोलूँगा। समझ में आ गया? तो अखलाक हसना हासिल करने से आते हैं, और अखलाक रजीला जो है हासिल करने की भी जरूरत नहीं पड़ती, बगैर हासिल करते हुए भी किसी बद अखलाक के पास, बुरे आदत वालों के पास जाकर बैठ जाओ। समझे? मेरे अब्बा जान कहा करते थे कि गधे के पास गाय को बांध दो तो वो गधे की तरह चिल्लाएगी तो नहीं, लेकिन मुंह तो ऊंचा करेगी वो। समझना? खैर बहरहाल इस वक्त मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हमें अखलाक हसना को हासिल करने की ज़रूरत है, और अखलाक हसना को हासिल करने के लिए, तकवा को पैदा करने के लिए, तज़किया को पैदा करने के लिए, इफ़्फ़त को पैदा करने के लिए, पाकदामनी को पैदा करने के लिए, कि जो सहाबा में आला मेयार पर पाई जाती थी, सहाबा किराम में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत की बरकत से। अब आज जब सब जगह में कमजोरी आ गई तो हमारे अंदर भी कमजोरी आ गई। समझ में? बहरहाल इस कमजोरी को हमें दूर करना है, और दूर करने के लिए जो तरीके बताए हैं, जिस तरीके से ये रसाइल दूर होते हैं, दिल में जो जुल्मत है, दिल में जो गफलत है, दिल में जो गंदगी है, बुरे बुरे तसव्वुरात है, बुरे बुरे ख्यालात है, समझना, जैसे बिल्ली के ख्वाब में छिछड़े, और वो छिछड़े का ही सोचती रहती है, हम भी इसी तरीके से गलत तसव्वुरात में पड़े रहते हैं। ये सब कुछ हमें छोड़कर अल्लाह ताला ने जो पाकीज़ा दीन दिया है, उस पाकीज़ा दीन पर और पाकीज़ा इल्म पर और अमल करने वाले बन जाए, और सोबत से ये काम आसानी के साथ होता है। किसी दूसरे मुल्क में जाओ और वहाँ तुम एयरपोर्ट पर नमाज पढ़ना चाहो तो दिल में बड़ी ताकत होने की ज़रूरत होती है, तब जाकर तुम नमाज पढ़ सकते हो, है नहीं? और हिंदुस्तान की जिस गली में चले जाओ नमाज पढ़ने के लिए, तुमको बहुत सारे साथी मिल जाएंगे, आओ भी नमाज के लिए चले आओ, माहौल है। तो ऐसे माहौल के पैदा करने की जरूरत है, और ये माहौल तो पैदा होगा बहुत सालों के बाद, 23 साल के बाद या 20 साल के बाद। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये माहौल पैदा हुआ, और वो भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पावर हाउस आला मकदार में था, इसलिए
आज वो बात नहीं है। इसलिए जिंदगी में अमल करते हुए, अखलाक के हसना हासिल करते हुए अगर हमारा इंतकाल भी हो जाए तो कम से कम अल्लाह ताला को हम ये तो कहेंगे कि अल्लाह तेरे हबीब के तरीके पर चलने की कोशिश की, जहाँ तक पहुँचे वहाँ तक पहुँचे, अब यहाँ आ गए, मर गए अब यहाँ आ गए, अब आप ही का सहारा है, माफ़ कर दीजिए। अल्लाह ताला कहेगा कि चलो जाओ, तुमको मैंने माफ़ कर दिया। तो आखिरत का सुधारने का हमारे पास उलमाए आपके पास इल्म तो बहुत कुछ है, लेकिन अमल की कमी है, और अमल की कमी के साथ हसद, हसद के साथ तकब्बुर, जिसकी वजह से शैतान को इतनी बड़ी ठोकर लगी, वो चीज़ भी हमारे अंदर आला मकदार में है। इस वजह से बुजुर्गाने दिन में पहले हजरात तो अखला के रजीला को निकाला करते थे कि पहले बुराई को निकालो, जब बुराई निकल जाएगी तो अच्छाई खूब बखूब पैदा हो जाएगी। खेत में बहुत सारा कबाड़ खेत में उगा हुआ हो, उसमें तुम जवार का गेहूं का दाना डालोगे तो वो नहीं उगेगा, लेकिन उस सारे को साफ करके एक दाना डालो तो फौरन उगकर चला जाएगा। तो पहले बुजुर्गाने दीन के यहाँ यही था कि रजीला को साफ करो, और रजीला के साफ करने के बाद अखला के हसना को इसमें दाखिल करो, जिसकी मैंने अभी मिसाल बताई। चिश्तिया खानदान जो है उसमें यही था, पहले रजीला साफ करो। किस्सा का मौका नहीं है, वक्त किस्सा भी मेरे सामने आ गया, हो सकता है कि तुम्हें मालूम होगा, न हुआ गंगो, समझना है कि नहीं। शेख अब्दुल कुद्दुस गंगोही रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे या पोते साबू सऊद, उनका किस्सा है। वो गए शेख के पास तो 3-4 साल तक मुजाहिदा करवाया, तस्बीह वस्बीह कुछ पढ़ने को नहीं बताया। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ कोई आता था और हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह को मालूम होता था कि इसके दिमाग में खन्नास भरा है, अना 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 मैं सबसे बड़ा हूँ, होता है ना कि सब मोहम्मद या कुछ हो। तो हजरत थानवी कहते थे कि लोगों के चप्पल सीधे करो तुम, ताकि तुम्हारे अंदर से खन्नास चला जाए। तो मैं कह रहा था कि मशाइख के यहाँ रजाइल को दूर करने का पहले बड़ा मौका था, लेकिन रजाइल बहुत देर से निकलते हैं। न हुआ गंगो 4 साल के बाद निकला था, तो वो 4 साल तक मेहनत कौन करे, समझ में। नक्शबंदिया जो सिलसिला है वो ये कहते हैं कि इनमें बीज डालते चले जाओ और ये बीज असर के बगैर नहीं रहेंगे। अभी आप लोगों ने सुना होगा हमास की लड़ाई का, समझ में आया नहीं, उन्होंने एयरक्राफ्ट भी रखे कि जो भी मिसाइल आए एयरक्राफ्ट उड़ा देगा, लेकिन उन्होंने 5,000 एक साथ मिसाइल भेजे, कितने के उड़ाएगा वो, समझ में आया नहीं। तो इसी तरीके से ये नक्शबंदिया वाले कहते हैं कि जिक्र कराओ, मुराकबा कराओ, ये कराओ, वो कराओ, ये कराओ, वो कराओ, वो सब करते रहेंगे तो कम से कम उसमें ये दिल में ये सलाहियत पैदा हो जाएगी। तो ये जैसे फिका में 4 मजहब है, हनफी, शाफी, मालिकी, हम्बली, और उनके फिका सब दुरुस्त है लेकिन तर्ज अलग अलग है। इसी तरीके से यहाँ पर भी चिश्तिया, कादरिया, नक्शबंदिया, सौरवंदिया, ये 4 सिलसिले हैं और हर एक का तरबियत का अंदाज अलग अलग है, लेकिन मकसद सबका यही है कि दिल में जो गंदगी है, दिल में जो गफलत है, वो गफलत दूर हो जाए। और उसके लिए मेहनत करने की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन मेहनत करने का हमारे पास वक्त नहीं। बचपन में मदरसे में आ गए
दस साल मदरसे में गुजार दिए, आलिम बन गए, अब खुद आलिम हो गए, अब कौन हमारी इसलाह करेगा, हमारे अंदर इसलाह की क्या जरूरत है, हमसे बड़ा आलिम और कौन होता है। किब्र लेकर पहुंचे और जहां भी जाते हैं वहां ये चीजें शुरू हो जाती। बहरहाल तो मैं ये बताना चाह रहा था कि तज़किया बहुत ज्यादा जरूरी है। हदीस के अल्फाज भी हैं लेकिन वक्त नहीं है। मैं ये बताऊं कि इस तज़किये के लिए और जहां बहुत सारी चीजें हैं, बैत करना, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बैत की है, बैत इरशाद जिस आजकल के ज़माने में बैत करते हैं, वो किस आदमी से बैत करना चाहिए, बैत करने की शराइत क्या क्या है, वो सारी चीज़ें, लेकिन वो सारा एक ही वक्त में तो बताया नहीं जाएगा। आप हज़रात को रोज़ाना असर की नमाज के बाद सिर्फ तसव्वुफ़ की बात बताई जाएगी इंशाअल्लाह। और तसव्वुफ़ कोई अलग चीज़ नहीं है, शरीयत ही का एक जुज़ है, कुरान ही का एक हिस्सा है, हदीस ही का एक हिस्सा है। इस वजह से जहाँ जहाँ मौका आएगा, जहाँ जहाँ बात आएगी, तो कुरान की दलील भी मैं आपको देता रहूँगा कि आपको ये मालूम हो कि वाकई में कुरान कहता है यही मतलब है, इस तरीके से है, कोई चीज़ नहीं है। तो रोज़ाना इंशाअल्लाह, अभी तो सर्दी के दिन है इसलिए 50 मिनट से ज़्यादा वक्त मिलेगा नहीं, गर्मी के दिन होते तो ज़्यादा वक्त मिलता, लेकिन चलो माला युद्री को कुल्लू ला युद्री को कुल्लू, पूरा नहीं आता था, कम से कम जितना भी हासिल हो जाए। तो दुआ करो अल्लाह तबारक व तआला मुझे भी तौफीक अता फरमाए और आपके अंदर भी ऐसी तलब पैदा करे। तलब के बाद ही बातचीत होती है। इतना बड़ा आलिम बैठ जाए लेकिन सामने वाले में तलब न हो तो तुम मुदर्रिस हो, इसलिए जानते हो कि मुदर्रिस बहुत बड़ी तकरीर कर रहा है कि अल्लामा कुतुबुल्लाही ने ऐसा कहा है, अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी ने ऐसा कहा है, फलाने शरह में ये लिखा है, फलाने शरह में ये लिखा है। अपने इल्म को खूब बढ़ा चढ़ा कर सुना रहा है, लेकिन उस वक्त तुम बैठे बैठे मुराकबा कर रहे हो तो अगर उस वक्त बैठे बैठे मुराकबा कर रहे हो है कि नहीं, या मुराकबा नहीं कर बैठे हो लेकिन चौक में घूम रहे हो, दिमाग तुम्हारा चौक में फलानी दुकान पर जाना है, ये करना है, वो करना है, फायदा होता है नहीं। तो आदमी के पास कुछ हो तो सामने वाले के अंदर इस्तेदाद को हासिल करने की सलाहियत हो, शौक हो, शौक हो, तलब हो। यूं कहते हैं कि माँ के पिस्तान में दूध भी उसी वक्त पैदा होता है, जोश मारता है जब बच्चा रोता है। बच्चा अगर रोना शुरू करे तो माँ सारे काम छोड़कर उस बच्चे को दूध पिलाने के लिए बैठ जाती है। तो मालूम हुआ कि बच्चे की तलब का हक है ये। तो आप लोगों की तलब जो होगी इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आप हजरात को इस मजलिस को कायम करने की तौफीक अता फरमाए, उसमें सही बात बताने की कोशिश करें। और ये लोग कह रहे हैं कुछ किताब पढ़ी जाएगी तो इंशाअल्लाह वो भी तरीका है, उसमें किताब पढ़ी जाएगी और उर्दू में ही होगी, लेकिन फिर उस उर्दू को मैं अपने तरीके पर तुमको समझाऊंगा कि ये क्या कहा है। उर्दू में तो वैसे भी समझ में आ जाएगा लेकिन आपको अच्छी तरीके से होगा। इस तरह किसी किताब को हम लाएंगे और कल से इंशाल्लाह शुरू करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला इस्तेकामत अता करे और हमें जमा होने से फ़ायदा पहुँचाए। अजीब अजीब बातें दिल में आ रही है कि इस तरीके से बैठने का क्या फ़ायदा है, अगरबत्ती हो मोमबत्ती हो,
हर एक आदमी मोमबत्ती जला कर लाए तो मोमबत्ती से रोशनी बढ़ेगी कि नहीं, और हर एक आदमी अलग अलग मोमबत्ती सुलगा कर आए तो इसकी रोशनी इसके साथ मतलब हो जाएगी, उसकी इसके साथ मतलब हो जाएगी, रोशनी अलग तो होगी नहीं। तो इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने आप लोगों के दिल में ईमान रखा है, वो ईमान का नूर। अब जब जमा होकर बैठेंगे, तीन आदमी जमा होकर बैठेंगे, चार आदमी जमा होकर बैठेंगे, 40 आदमी जमा होकर बैठेंगे, 50 आदमी जमा होकर बैठेंगे, तो वो इल्म का नूर मजबूत होगा और अल्लाह जल्ल जलालहु उससे भी फायदा पहुँचाया जा सकता है। बुजुर्गों की मजलिस ऐसी होती है, खुद हज़रत शेख के यहाँ हमने देखा कि वहाँ मजलिस होती थी लेकिन बातचीत कुछ नहीं, हज़रत शेख अपने तौर पर मसरूफ है, मशगूल है, पढ़ रहे हैं, और बाद में अल्लाह ताला उससे भी फायदा पहुँचाता है। मौलाना वसीर साहब के मुतालिक ऐसा सुना, लेकिन क्योंकि अब यह मदरसा है, पढ़ रहे हो और पढ़ने की निस्बत और पढ़ने की तरीका आप लोगों को मालूम है, इस वजह से कुछ मुख्तसर सी तसव्वुफ की कोई किताब, बहुत सारी किताबें हैं लेकिन जो आसान से होगी वो इंशाअल्लाह आप हज़रात के सामने पेश की जाएंगी। सुबहानअल्लाह व बिहम्दिही, सुबहानअल्लाह व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। हमारे घर जिनके लिए वो रहे वजू करते हुए एक शायर कहता है, हमारे घर जिनके लिए वो रहे वजू करते हुए हमारी नमाजे जनाजा बड़ी गहरों से, हमारी नमाजे जनाजा को बड़ी गहरों से, हमारे घर जिनके लिए वो रहे वजू करते हुए बुखारी ये मजलिस स्पेशल तलबा के लिए, दौरे के तलबा के लिए, अरबिता के तलबा के लिए, मदरसे के तलबा के लिए वो लोग वजू करते रहते हैं और ये बेचारे दूर दूर से काम काम से आते हैं, मुझे बड़ी शर्म आती है, शर्म कर सकता है ये उन लोगों को कि अपना मौका तो जाए मत करो।